नमस्ते, हेरिटेज स्टोरीज एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स के पेज पर आपका स्वागत है। मैं हूं सरिता नायर, फाउंडर ऑफ HSPA। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस दिस इवनिंग ऑन इतिहास के पन्नों से। इतिहास के पन्नों से ब्रिंग्स टू यू स्टोरीज ऑफ अनसंग हीरोज फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स ऑफ इंडिया। टुडेज स्टोरी कम्स टू यू फ्रॉम द लैंड ऑफ रेड रिवर एंड ब्लू हिल्स, आसाम। As many of you rightly guessed and wrote to us, thank you for your responses. They mean a lot. Now, many of you also identified what this was rightly. This is the Assamese japi, and it is often gifted as a token of respect. And to present to you today's inspiring story from Assam, which is woven with as much love and care as a japi, is Usha Chhabra ji. Let me tell you a bit about Usha Chhabra ji. She is a Karmveer awardee, an educator, an author, and a storyteller. Having taught Hindi for 24 years in the Delhi Public School, Rohini, she has closely observed the many challenges that both teachers and students face while engaging with Hindi. In her long-standing endeavor to make Hindi accessible and appealing, she has authored 3 separate series of textbooks in Hindi, as well as published a couple of poetry books with attached audio CDs. In addition, her conviction to tackle this issue has led her beyond the confines of a school, and she has ventured into conducting storytelling sessions, teachers and parents orientation programs, and workshops for children on creative writing and dramatics across India. She has taken sessions at the World Book Fair, Nehru Memorial Museum and Library, National Museum, National Bal Bhavan, Rajiv Gandhi Foundation, various NGOs and schools across India. She was also part of Jaipur Literature Festival Outreach Program, Bhiwani Children Literature Festival, Kanpur Literature Festival, Katha Carnival, Katha Utsav, and Gwalior Art and Literature Festival. To keep up in this digital age, and especially in the current times, she has conducted numerous online sessions and also updated her YouTube channel, which is a repository for teachers, parents, and children facing challenges in learning Hindi, be it grammar, book chapters, storytelling, or poetry recitation. So now you know where to go for your repository of Hindi. In addition, she's also scripted stage shows of various annual day programs of her school, as well as for Natya Ballet Center and NTPC. She wrote the script for cultural program in the Vishwa Hindi Sammelan held in Bhopal in 2015 and also in Mauritius in 2018. That is Usha Chhabra ji for you. And with that, I would like to invite you over. Please join us, Usha ji. Namaste. Thank you for being a part of इतिहास के पन्नों से। बहुत बहुत धन्यवाद सरिता, जब आपने मुझे यहाँ आमंत्रित किया, तो मैं अब कहानी शुरू करने जा रही जी, बिल्कुल। मैं सभी बेताबी से इंतजार कर रहे हो और मैं स्वयं भी बिल्कुल। तो मैं अपना वीडियो ऑफ करती हूँ और आपको देती हूँ स्टेज। प्लीज कैरी ऑन। थैंक यू सो मच। मैं चंद्रप्रभा से क्यारी, स्वतंत्रता सेनानी, पितृ सत्तात्मक संरचनाओं को चुनौती देने वाली नारीवादी आंदोलन की अग्रणी अग्निकन्या मैं तो बस अपने आप को एक साधारण स्त्री ही मानती हूँ। इन सब नामों से तो लोगों ने मुझे संबोधित किया है। मैं एक साधारण सी बालिका, आज 16 मार्च 1972 मेरा जन्मदिन मना रही हूँ, और जाने क्यों ऐसी इच्छा हुई कि मैं आप सबसे रूबरू हूँ और अपनी उन पुरानी यादों, अपनी उन गलियों में आपको ले चलूं, क्योंकि जन्मदिन एक ऐसा अवसर होता है जब आप
अपने पूरे जीवन को देखना चाहते हैं पीछे मुड़ के, और खुश भी होते हैं कि मैंने क्या क्या किया। तो मेरा जन्म 1901 को हुआ कामरूप जिले के दोसिंगिरी गांव। मेरे पिताजी का नाम रतिराम मजूमदार, जो कि गांव के मुखिया थे, और माँ गंगा प्रिया। माँ मेरी बहुत ही साधारण सी थी, लेकिन उनकी इच्छा होती कि मेरे बच्चे खूब पढ़े। उनके 11 बच्चे थे, लेकिन कई उनमें हम जीवित नहीं रहे। तो मैं और मेरी बहन, हम दोनों को पढ़ने का बहुत ही शौक था। जब देखो तो बस हम ऐसे किताबें और कलम लेके चलते रहते, हर समय इच्छा होती कि हम खूब पढ़ें। मेरी माता जी भी यही चाहती थी कि हम खूब पढ़ें। और आपको पता है, हमारे गांव में लड़कियों के लिए तो स्कूल ही नहीं था। उस समय तो लड़कियां पढ़ती कहाँ थी, लेकिन मेरी माता जी को बड़ा शौक था, और हम लोगों ने भी उन शौक को पूरा करने की कोशिश की। तो हम क्या करते थे, दूर गांव से बहुत दूर दूसरे गांव में नदी पार करके हम स्कूल जाते थे। पता है किसके, लड़कों के स्कूल में जाते थे और वहां पढ़ते थे। बाकी समय तो ठीक था, लेकिन मानसून के समय बड़ी मुश्किल आती थी। उस नदी में पानी भर जाता, आस पास कीचड़ हो जाता, जिसमें जोंक जोंक जानते हैं ना, जो आपके शरीर पे चिपक जाता है, त्वचा से चिपक जाता है। उसके बाद जब आप उसको उखाड़ते हो तो वहां से खून बिरसता है। ऐसे भी समय था, लेकिन फिर भी हम हर रोज अपने विद्यालय जाते थे। तो एक दिन मेरे पिताजी के एक दोस्त ने देख लिया और उन्होंने कह दिया, लड़कियों को ऐसे क्यों भेजते हो, कितने कष्टों में जाती हैं, मत भेजो। पिताजी ने उनकी बात मान ली और घर आके कह दिया कि आपका स्कूल बंद। और हम तो बड़े परेशान, हम क्या करें, हमें समझ नहीं आ रहा था। लेकिन मैं भी हार मानने वालों में से नहीं थी। मैंने देखा कि हमारे गांव की लड़कियां तो पढ़ी लिखी ही नहीं है, तो मैं जितना पढ़ी लिखी हूँ तो एक काम करती हूँ। मैंने सोचा क्यों ना इनके लिए स्कूल खोलूं। मैंने बांस इकट्ठे किए और एक कच्चा सा एक स्कूल बनाया, और आसपास की अपने यहाँ पर जितनी भी लड़कियां थी सबको बुला लिया, आओ मैं पढ़ाऊंगी, और सबको बैठा के मैं पढ़ाने लगी। अच्छा पढ़ाती थी मैं। और फिर एक दिन वहां पर स्कूल के इंस्पेक्टर आ गए, उन्होंने बोला, उनका नाम था नीलकंत बरुआ। उन्होंने कहा, बताओ तो सारे बच्चों ने उनके प्रश्नों के जवाब दिए। वो बड़े हैरान, कहते किसने पढ़ाया। तो मैंने कह दिया, ये सब मैं ही तो पढ़ाती हूँ इनको। तो वो बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने कहा, तुम क्यों नहीं पढ़ती। तो मैंने भी कह दिया, स्कूल ही नहीं है कोई, लड़कों के स्कूल जाना पड़ता है, अब पिताजी ने मना कर दिया, इतनी दूर है। अरे अरे, तुम अपनी पढ़ाई मत छोड़ो, जाओ मैं तुम्हें स्कॉलरशिप ऑफर करता हूँ। मैं और मेरी बहन दोनों को उनमें नौगांव के एक स्कूल, मिशनरी स्कूल में दाखिला करवा दिया। हम बहुत खुश थे। पिताजी थोड़े उदास थे, नौगांव चले जाएंगे लड़कियां, लेकिन हमें पढ़ने का मौका मिल रहा था और मुझे पढ़ना तो बहुत ही पसंद था। और उसके बाद जब भी वहां पर देखती, स्कूल में भी कई बार धर्म के नाम पर जब भेदभाव होता तो मैं तो खड़ी हो जाती, नहीं मैं तो विद्रोह करती, नहीं ऐसा नहीं, और फिर मेरी बात मान ली जाती। तो मुझे लगा मेरी बात में कुछ दम है और मैं अपनी बात मनवा सकती हूँ। तो ऐसे ही मैं वहां पर पढ़ी और उसके बाद मैं टीचर बनी और तेजपुर में शिफ्ट हुई, और वहां पर मैं हेडमिस्ट्रेस बनी और मैं वहां पर पढ़ाने भी लगी। तो उसी दौरान मेरी मुलाकात एक और व्यक्ति से हुई जिसका नाम था दंडीनाथ काली। वो एक लेखक भी थे, कवि भी थे, और उनमें कुछ आंदोलन और कुछ राजनीतिक गतिविधियां चल रही थी, उनमें भी हिस्सेदारी कर रहे थे। तो हम दोनों को एक दूसरे से प्रेम हुआ और हमने एक मंदिर में शादी भी कर ली। लेकिन उनके परिवार वालों को ये शादी मंजूर नहीं थी, क्योंकि मैं उनके जाति से एक निम्न जाति की थी। उन्होंने इसे बंधक विवाह नहीं माना, और ये भी था कि मैं उस समय गर्भ से थी और मुझे ये भी कहा गया कि मैं अपना गर्भ गिरा दूं,
मैंने सच्चा प्यार किया था, मैं ऐसा कैसे कर सकती थी? मैंने मना कर दिया। मैंने कहा मैं इस बच्चे को जन्म अवश्य दूंगी। लेकिन आप सब समझते ही हैं कि एक अनब्याही माँ और उसके साथ गर्भ में बच्चा, और जब मैं मायके आई मुझे कितना लांछन सुना, कितनी बातें सुननी पड़ी, मेरे माता पिता को भी बहुत सुनना पड़ा, लेकिन मैं भी टस से मस नहीं हुई। मैंने उस बच्चे को जन्म दिया, मेरे प्यार की निशानी थी। उसका नाम मैंने रखा अतुल, और अतुल अब मेरे साथ ही सब जगह जाता, मेरे संघर्षों को देखता और वो भी कुछ कुछ सीखता। फिर मैं जहाँ हेडमिस्ट्रेस थी उसी दौरान वहाँ आसपास जैसे कि राजनीतिक गतिविधियाँ चल रही थी, मैं उनमें हिस्सा लेने लगी, तो मुझे मेरे नौकरी से भी निकाल दिया गया। मुझे कहा गया या तो राजनीति को चुन लो या आप यहाँ पर हमारे सेवा कर। मैंने उसके लिए नामंजूरी कर ली। उसके बाद एक बार असम साहित्य सभा के लिए मुझे एक बार आमंत्रित किया गया। जब मैं वहां गई तो मैंने पाया कि जो पुरुष हैं वो आगे की ओर बैठे हैं और जो महिलाएं हैं वो पीछे, जो बांस के पतच्चे होते हैं, एक पर्दा सा था, उनके पीछे महिलाएं बैठी हुई थी। और उन्होंने जब मुझे कहा, मैं तो पुरुषों के साथ जाकर बैठ गई। और उसके बाद जब उन्होंने मुझे मंच पर बुलाया, मैं मंच पर पहले कभी नहीं गई थी, लेकिन मेरे मन में बहुत ही आक्रोश था। जब मैंने ये देखा तो मैंने हुंकार लगाई, क्या आप भेड़ बकरियां हैं जो आप बाड़े के पीछे हैं? अगर नहीं तो इस बाड़े को तोड़कर बाहर आ जाएं। और मेरी बात सुनते ही जाने क्या हुआ, वहां पर जो महिलाएं बैठी थी उन्होंने उस बांस के उस पर्दे को हटाया और वो सब आगे आकर बैठ गई। मैंने वहां अफीम के खिलाफ भी आवाज उठाई। देखते ही देखते लोगों के बीच में चर्चा होने लगी कि मैंने तो इस तरह से आंदोलन सा खड़ा कर दिया। और उसी समय गांधी जी के बारे में पता लगा। गांधी जी, मोहनदास करमचंद गांधी के नाम पर सुना कि कोई गुजरात के हैं जो आंदोलन चला रहे हैं, तो मैं भी उनके संपर्क में आई और मुझे उनकी बातों ने बहुत प्रभावित किया। मैं अपने कष्टों को बहुत झेल रही थी, और फिर जब मैंने देखा कि यहाँ पर असम में महिलाओं की बात करने वाला एक ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है, कोई ऐसा मंच नहीं है, तो मैंने फिर आसाम प्रादेशिक महिला समिति का गठन किया और फिर गांधी जी की सारी बातों को भी मैंने अपनाया। गांधी जी ने चरखा की बात की, और ये चरखा जब मैंने पहली बार छुआ और उसे चलाया तो जानिए मेरे अंदर शक्ति का कहां से संचार हुआ। मुझे लगा कि ये चरखा ही तो है जो मुझे मेरी सारी परेशानियों, और सिर्फ मेरी नहीं, असम की महिलाओं को भी परेशानियों से मुक्ति दिलाएगा। जब मैंने इस तकलीफ पर सबसे पहले सूत काटा तो लगा यही तो है जिसमें मैं अपना ध्यान केंद्रित कर सकती हूँ और अपनी सारी मुसीबतें भूल कर देश सेवा में जुट सकती हूँ। क्यों ना इसके प्रचार और प्रसार की बात करूं, ये तो एक बहुत अच्छा माध्यम है। और उसके बाद मैं इसके लेकर और इस चरखे की बात और गांधी जी की सारी बातें लेकर मैं दूसरों तक पहुंचना चाहती थी, और मैंने किया साइकिल का इस्तेमाल। असम में पहले महिलाओं ने साइकिल कभी नहीं चलाई, लोगों ने बहुत बातें की, लेकिन मैंने साइकिल पकड़ी और गांव गांव जाकर गांधी जी की बातों का प्रचार और प्रसार किया। और मैंने उनको बोला कि यही है जो हमें आत्मनिर्भरता दिलाएगी। तो मैंने
तरह तरह की स्त्री पुरुषों की बराबरी की बात की, महिलाओं के आत्मनिर्भरता की बात की, विधवाओं की देखभाल की बात की, बाल विवाह की बात की, अस्पृश्यता की बात की। तो ऐसी बहुत सी बेड़ियां थी जिसने असम को जकड़े हुए थे और जकड़े हुआ था, और मैं चाहती थी किसी तरह मैं इन सब तक ये पहुंचूं और इसके खिलाफ आवाज उठाऊं। तो हमारी इस समिति के और भी बहुत से ब्रांचेस खुली और मेरे साथ और भी महिलाएं जुड़ती चली गई। मैंने उस समय खूब लिखा और अपनी कविताएं थी मेरी कुछ छपी, थोड़ी सी छपी, ज्यादा नहीं छपी, क्योंकि अधिकतर पुरुष थे सारे संपादक और वो इसको नहीं, क्योंकि मैं काफी क्रांतिकारी चीजें लिख रही थी। और उसके बाद मैंने देखा कि नहीं, वहां पर एक तालाब, तालाब में देखा कि सबको पानी पीने नहीं दिया जा रहा था, निम्न जाति के लोगों को वहां जाने की मनाही थी। मैंने और सारी महिलाओं ने मिलकर आवाज उठाई और जी संभव कर दिखाया। इसी तरह वहां एक मंदिर था, हजो हायग्रीव माधव मंदिर, वहां महिलाओं को नहीं जाने दिया। मैंने फिर वहां आवाज उठाई, सारी महिलाओं के साथ मिलकर मैंने प्रयास किया और हम वहां पर भी कामयाब हुए। और इस दौरान गांधी जी के भी काफी सारे आंदोलन चल रहे थे, तो वहां पर जो उनका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था और बहुत सारी क्विट इंडिया मूवमेंट, सारी चीजें जब चल रही थी तो मैंने भी खूब हिस्सा लिया, जगह जगह गई और जेल में भी गई। 3 बार मुझे जेल में भी जाना, एक बार तो पुलिस के साथ हाथापाई हो गई और मैंने कह दिया तुम्हें कोई हक नहीं है किसी को छूने का, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जोरदार एक थप्पड़ भी रसीद किया और उसके बाद मेरी चादर भी उतर गई, लेकिन मैंने भी हिम्मत नहीं हारी। जब वो मुझे ले गए तो मैं बकायदा हर वक्त उनसे शिकायत करती रही और उसके बाद फिर मैंने कहा कि नहीं, यहाँ का खाना बिल्कुल ठीक नहीं है, जब तक खाना ठीक नहीं होगा मैं ये खाना नहीं खाऊंगी और मेरे साथ यहाँ जितने भी हैं जेल में वो खाना नहीं खाएंगी। फिर उनको झुकना पड़ा। मैंने समझ लिया था कि जब तक अपनी आवाज ना उठाओ तो तब तक आप इन सब पेड़ों को नहीं तोड़ सकते। इन सभी कामों के बीच में मेरा बच्चा भी बड़ा हो रहा था और हम सब बस देश की आजादी की बात कर रहे थे। 1947 में देश आजाद हुआ। मैं ये कह सकती हूँ देश तो आजाद हुआ, लेकिन अभी भी बहुत सी बेड़ियां थी, बाल विवाह भी हो रहे थे जिसे मैं बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। तो हम सब महिलाओं ने मिलकर शारदा बिल की बात की, जहां पर अगर लड़कियों की उम्र 14 साल की कम है तो उनका विवाह नहीं हो सकता, और लड़कों की उम्र 18 साल, और फिर वो कामयाब भी हुआ। मैं समझ गई थी कि राजनीति में जब तक नहीं उतरूंगी तब तक मुझे शक्ति नहीं मिलेगी, जो मैं करना चाहती हूँ उसके लिए मुझे जो शक्ति चाहिए वो राजनीति में आकर ही संभव है। तो मैंने इलेक्शन भी लड़े, 1957 में इलेक्शन लड़ा, मैं हार गई, पर मैं हार मानने वालों में से थी नहीं। बिना राजनीति में वैसे आए, लेजिस्लेटिव असेंबली में मैं आई, और मैं ये कह सकती हूँ कि मैंने धीरे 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 करके जितना बदलाव लाना चाहती थी वो मैंने काम किया, और ये अकेले मेरे बस की बात नहीं थी। उस समय वहां पर ज्योति प्रसाद अग्रवाला जी थे, उनके साथ मेरा काफी अच्छा था, उनसे मुझे प्रेरणा मिली, और साथ में मेरी जो बहनें थी किरणमयी अग्रवाला, फिर कनक लता, उसके बाद राजबाला, ये सब जो मेरी बहनें थी, हम सब ने मिलकर प्रयास किया, बहुत कुछ किया, स्त्री शिक्षा के ऊपर बात की, क्योंकि महिलाओं का शिक्षित होना बहुत जरूरी है। उस समय मेरे समय में सिर्फ 1% महिलाएं ही शिक्षित थी, तो हमने बहुत प्रयास किए, और आज जब मैं पीछे मुड़कर देखती हूँ तो मुझे संतुष्टि होती है कि हाँ मैंने कुछ कार्य किया है, लेकिन अब मुझसे ज्यादा अब काम नहीं हो पाता, अब मैं कैंसर का शिकार हूँ, मेरा बच्चा अब राजनीति में है और वो इलेक्शन की तैयारी कर रहा है, अब मैं थक थक जाती हूँ, अब मुझसे अब काम नहीं हो पाता, लेकिन दिली इच्छा यही है कि मेरा असम, मेरे असम के लोग रूढ़िवादी परंपरा से बाहर निकले, यहाँ की स्त्रियां
और बढ़े और अच्छे काम करें। थकावट महसूस हो रही है, मैं चलती हूँ, नींद आ रही है मुझे। धन्यवाद। थैंक यू उषा जी, इतनी खूबसूरती से आपने चंद्र बबरा जी की कहानी हम सबको बताई इतिहास के पन्नों से पर। सच एन इंस्पायरिंग मोमेंट विद सो मेनी शेड्स एंड यू नो सच अ ब्यूटीफुल जर्नी जो उनकी थी। तो आप मुझे एक बात बताइए कि आसाम की कहानी क्यों चूज कर रहे हैं? दिल्ली और आसाम का क्या कनेक्शन है आपके पास? असल में मेरे पिताजी जो थे वो बैंक मैनेजर थे और उनकी ट्रांसफर होती रहती थी, तो मैं कलकत्ता में रहती थी और उसके बाद वहां से पापा की ट्रांसफर हुई गुवाहाटी। तो जब आपने कहा कि यहाँ इतिहास के पन्नों पर की कोई कहानी, तो बस मेरे मन में सिर्फ एक ही बात आई कि मैं जो है वो असम की कहानी सुनाऊंगी, क्योंकि असम जो है मुझे पता नहीं क्यों इतना प्रिय है, क्योंकि मैं 5 साल रही और वहां पर सहेलियां बनी और इस तरह से वहां के कल्चर को थोड़ा पास से देखने का मौका मिला। वहां लोग बहुत ही अच्छे हैं और असम के बारे में मुझे ऐसा लगता है जितना जब मैंने इस कहानी को पढ़ा, मैं पहले इस महिला को नहीं जानती थी, लेकिन जब आपने बोला और जब मैंने खोजना शुरू किया तो मैंने कहा मैं 5 साल वहां रही, मुझे ये भी नहीं पता था। तो कई चीजें हैं जो हमें नहीं पता होती है और इसलिए असम की कहानी, क्योंकि असम मेरे दिल के बहुत करीब है। और आप देख रहे हैं मैंने जो पहना हुआ है, ये मैंने मेखला चादर पहना हुआ है, पूरा तो आप नहीं देख पाएंगे और ये चादर है और ये मेरी सहेली ने मुझे गिफ्ट दिया छंदाश्री जो यहाँ पर भी है। वंडरफुल। हाँ हम उनको भी बोलेंगे ज्वाइन करने के लिए, पर उससे पहले क्या आप शेयर करना चाहेंगे कुछ और भी? मैंने जब बात कर रहे थे आपने जी, प्लीज आप स्क्रीन शेयर। जी मैं करती हूँ। तो ये है असम और असम की ये मैप देख रहे हैं आप और ये यहाँ ये है चंद्रप्रभा सैकिया जी और इनके ऊपर बीबीसी ने भी एक टीवी शो ऑर्गेनाइज किया था। ओके हाँ टीवी शो, इन्होंने 2 मिनट का वीडियो बनाया है बीबीसी ने, 10 महिलाओं, भारतीय 10 महिलाओं का, उनमें इनका भी नाम है। तो मैं इससे भी प्रभावित हुई, अरे वाह। तो असम बोलते साथ ही एक तो मेरी अपनी चीज हो गई, ऐसा लगता है ये मेरी अपनी चीज है। और जब इनके बारे में मैंने कहा ये तो सबके सामने आना ही चाहिए, तो उनके बारे में फिर मैं पढ़ना शुरू की। तो ये सारी बातें यहाँ पर उषा जी आप इसको स्लाइड शो में डालना चाहेंगे तो एक सेकेंड। हाँ हाँ जी, तो मैं भी इन्हें नहीं जानती थी एंड थैंक यू कि आपके जरिए हम एटलीस्ट जान पाए कि ऐसे रिफॉर्मिस्ट और यू नो वुमेन्स राइट एक्टिविस्ट जो हैं हमारे बीच रही हैं। जी जी प्लीज कैरी ऑन। है ना, तो इस तरह से उन्होंने ये सारे जो इनके यही सारे काम थे, ये देखिए कितनी प्यारी सी लगती है मुझे पता ये चित्र बहुत ही अट्रैक्ट किया इसने, इनकी आंखों में जो चमक है, प्यार भी है और स्ट्रिक्टनेस भी है, मतलब एक डिटर्मिनेशन भी है, क्लैरिटी भी है। इतनी इतना किस तरह से इन्होंने किया होगा, मैं तो आज सिर्फ कहानी सुना रही हूँ मैं ये कह सकती हूँ, लेकिन जब आप कहानी सुनाते हैं, आप पढ़ते हैं तो आप एब्जॉर्ब करते हैं और अंदर जब तक आपके अंदर बदलाव नहीं होता आप वो कहानी नहीं सुना सकते प्रभावित ढंग से। मुझे नहीं पता कितना प्रभावित ढंग से मैं सुना पाई, क्योंकि जिसने किया है उसको पता है, उसने उसको जिया है। मैंने तो 10-12 मिनट जो भी लगाए होंगे तो वो कितना ले पाए, लेकिन इनको देखती हूँ तो मैं हैरान होती हूँ और क्या बोलूँ। और इनके लिए 2002 में इवन स्टैम्पी ये भी छपा और यहाँ पर तेजपुर यूनिवर्सिटी में इनके नाम से विमेन स्टडीज एक पूरा सेल बना है, यहाँ पर इनका कॉलेज में एक पूरा डिपार्टमेंट बना है चंद्रप्रभा सैकिया सेंटर फॉर। तो आपने मेंशन किया वो पॉलिटिक्स में भी थी, तो ये सब उनके पॉलिटिकल टाइम पे ही हुआ है कि उनके बाद हुआ है? ये तो बाद में, उस समय तो रिकॉग्निशन नहीं मिला है उन्हें। ओके, इनको पद्मश्री भी मिला बाद में 1972 में, लेकिन उन्होंने यही कहा कि पद्मश्री जो है जो मुझे मिला ये तो सबके साथ, क्योंकि अकेला व्यक्ति नहीं कर सकता इतना बड़ा मूवमेंट, लेकिन अग्रणी तो रही है जिसकी वजह से इनको इतनी बड़ी रिकॉग्निशन मिली। तो ये सब
और उन्होंने हट इवन के अपना पाथ चूज किया है राइट फ्रॉम द बिल्कुल स्टार्ट, शुरू जो इवन पढ़ाई हिंदी से मैंने पढ़ा लेकर। था कि इनका बचपन में भी कहीं कहीं पढ़ा, क्योंकि वो मेंशन क्या करूं, क्योंकि जब तक पूरी तरह से मुझे लगता है नहीं ठीक है तो, लेकिन वहां लिखा हुआ था कि बाल विवाह के लिए भी इनके ऊपर बहुत दबाव था, तो इन्होंने फिर मना कर दिया था, इसीलिए चूंकि ये सब इसको अंडरवेंट, शी वे अंडरवेंट ऑल दिस थिंग्स, तो शी न्यू एवरीथिंग. तो इनको जब गांधी जी ने बोला तो कह रहे कि उसे जो अंदर जो मैंने सहा, मैं और ज्यादा इसके साथ और जुड़ के बात कर सकती हूँ, तभी ये बार बार लड़ती रही, अपनी बात करती रही. तो ये थी और जैसे वाली. आपने कहा वो एक जहां पर जेल भी गई ब्रिटिश के जी वो भी जी बहुत इंटरेस्टिंग एपिसोड है, जैसे आपने उसको शेयर भी किया कि यू नो इवन फिजिकली शी वाज यू नो जो है असॉल्टेड, फिर भी फिर वो हार भी नहीं रुकी मानी। नहीं, वो रुकी नहीं, यही तो कमाल की बात मुझे लगती है, इतना संघर्ष. मैं ये देख रही थी, हस्बैंड भी नहीं है, बच्चा भी है, कितनी परेशानियां उन्होंने झेली है, फिर भी मैंने रुकी नहीं, डरी नहीं, और इतनी सारी अस्पृश्यता की बात कर रही है मंदिर में, जो विमेन को अलाउड नहीं, अभी भी हुआ था पीछे सुप्रीमा एक सबरीमा. तो मैं ये कहूंगी कि ये उस समय कर चुकी, कितनी पुरानी बात है ये, आप सोचिए. और ये अभियात्री की ना, ये 7 साल एडिटर भी रही, तो उन्हीं के नाम पर अब ये 5 एपिसोड का ये दिल्ली, ये जो है आपका असम दूरदर्शन, उसने भी अच्छा इनका, हाँ, तो मैं जब रिसर्च कर रही थी, मैं इनको भी देख रही थी, तो मैंने कहा मेरा काला चश्मा भी इनके साथ सही जा बिल्कुल। रहा और वही आपने काफी रिसर्च किया है है. और आप लिटरली उनकी लाइफ जी हो इतने दिनों में। हाँ, ये कह बट सकते हैं आप, थोड़ा सा फील तो किया, लेकिन उतना तो नहीं, जिसने जो किया है ना वो बहुत ऊपर है. और वही बात है ना अंशरी स्टोरी टेलर्स की, जब भी हम जो भी कहानी करते हैं उसमें हम जैसे अंदर चले जाते हैं और वो किरदार हमारा एक भाग हो जाता है, भाग बन जाता है, फॉरएवर देयर इज समथिंग ऑफ बिल्कुल दैट बिल्कुल कैरेक्टर इनसाइड अस, एंड बिल्कुल बिल्कुल. दैट्स दैट्स सच एन अमेजिंग थिंग ऑफ व्हाट वी डू, एंड यू आर सो थैंकफुल दैट यू शेयर द स्टोरी मुझे अच्छा जितनी. लगा कि आपने ये इस तरह का कार्यक्रम शुरू किया है इतिहास के पन्नों से, तो अच्छा है. मतलब मैं इतने दिनों से सुन रही हूँ, कभी जी कोई आ रहा जी है, हर हफ्ते आते हैं, और कितनी बातें हमें पता चलती हैं, और बड़े बिल्कुल ही सुंदर ढंग से आपने ऑर्गेनाइज किया है. मतलब आई एम हैप्पी दैट कमिंग टू दिस प्लेटफॉर्म, लाइक गुड, आई हैव डन अ गुड जॉब, ऐसा. एंड यू आर ऑल्सो डूइंग इट. और थैंक यू, इतने इट्स एपिसोड माय हो ऑनर. गए आपके, और ये जरूर और उठान लेगा, जरूर, डेफिनेट डेफिनेट. आपके आशीर्वाद और बेस्ट विशेस के साथ अरे डेफिनेटली, बिकॉज आप सबके सपोर्ट के बिना ये होगा नहीं. जैसे आपने कहा एक अकेला कुछ नहीं कर पाता है, तो जब ये थॉट भी आया मेरे साथ, बहुत सारे स्टोरी टेलर्स जुड़े हैं, आज भी जुड़े हैं आपकी तरह, नहीं, कल भी जुड़ रहे हैं, सो दैट्स व्हाट कीप्स इट गोइंग. और ये कहानियां बाहर लोगों तक पहुंचे इसलिए हमने इसे फेसबुक लाइव पर फ्रीली अवेलेबल भी किया है. सो आई ये जस्ट होप. आपका ये आइडिया बहुत अच्छा है, क्योंकि कहाँ कहाँ से कहानियां आ रही है आप ये देखिए, और कितना कुछ बिल्कुल निकल के आ रहा है. और मतलब हमारी इसमें कई लोगों ने अपनी इन महिलाओं के ऊपर जो बोला है, तो ये सब आप ये देखिए, पद्मश्री होते हुए भी लोगों को नहीं पता, इनकी कुछ किताबें इनके नाम पर छपी, तो अब उनको भी साहित्य अवार्ड मिला है, साहित्य अकादमी से अवार्ड मिला है, तो ये भी बड़ी बात जी है ना, जिन्होंने लिखा फिर उसी पर आधारित फिर उन्होंने ये सीरियल बनाया, तो ये अच्छी बात है. तो लो, इस तरह से हमारा मीडिया को अब आगे आना चाहिए. इन ऐसी महिलाएं बहुत है भारत में जिन्होंने बहुत सारी, संघर्ष किया है, और कितनी आज भी कर रही इंस्पायरिंग हैं. है, शी हर वक्त वॉज इंस्पायरिंग अहेड है. ऑफ हर टाइम्स, आई विल से दैट. तो मुझे ये बहुत ही अच्छी लगी बात इनकी. और एक कविता इनकी किसी ने ट्रांसलेट की थी, यू हैव फॉरगॉटन द मार्क्स ऑफ 1,000 किसेस ऑन माई चीक, दे आर प्रिजर्व इन माई हार्ट, इंस्क्राइब्ड इन गोल्ड. Even though for the world outside, I have lost my share. So beautiful. Yeah, more kavita means my poem. I Ah. know Asmis. I was there in Assam for 5 years, so I could That's speak. Later on, I could speak also. wonderful. So I can understand now. Now I have forgotten how to speak. But Okay. yes, when my friends talk, I understand what they are saying. Even I can watch movies also, I understand Asmis. Oh, okay. Yeah. थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग ऑल दिस विद अस, एंड इट कनेक्ट्स अस बेटर टू हर. और आपके बिल्कुल फ्रेंड्स भी यहाँ पर हैं हमारे साथ, तो मैं उनको सबको इनवाइट करना चाहूंगी जो स्टोरी टेलर्स भी हैं और जो उषा जी के फ्रेंड्स भी हैं. प्लीज आप आपके वीडियोस ऑन करिए और मैं ये स्टॉप शेयर कर लूँ उषा जी.
Hi, Shree. Hello. Actually, again, one more really, really unknown story. Kabhi suna bhi nahi Chandra Prabha ka naam, you know. And Sarita, I mean, like, each and every time, you know, we're getting a new state. States are even not being repeated. That's so beautiful that you chose Assam, Mushaji, and when you told it as first person, as the you are Chandra Prabha, the way you took it, matlab, like choti bachi ya matlab ye pyara sa koi bol raha hai apna story, you know, I know you showed the photos, she's very old and cute, and you know the chamak hai, and I say, and suddenly when that time comes, you know, kaun hai woh happy, the way you modulated and all, it's so beautiful. Josh, yeah. Lovely. And the charka that you brought in, and you know, I think that was beautiful, which completely hame samajh aa raha tha ki wo kis passion se unhone kiya hoga wo. To charka bhi aapke paas tha, matlab. yeah. Actually, I do storytelling. So Gandhi ji par maine bahut kaam kiya piche. Pichle saal kafi jagah main charkha aur bachchon ko bahut pasand aaya. To charkha ye mere saath hi hai. To jahan ho sakta hai prayog main zarur karti hu. Mujhe bahut pasand hai. Bilkul. Aur wo creation jo create karte hain uska. Main aapko ek baat batana chahungi ki main jab gayi thi na Madam Tushar Museum gayi thi US mein jab gayi thi, to wahan par Gandhi ji ki murti thi wax ki. और वहां पर डंडा भी था उनके साथ पकड़ा हुआ. एंड मतलब मैं जो अपना अनुभव बता रही हूँ ये कि मैंने उस डंडे को सिर्फ पकड़ा. अच्छा. म्यूजियम में उनकी बैग था, वो था. आई डोंट नो, इट वाज सो इलेक्ट्रिफाइंग. अंदर से ही पूरा कुछ आप हिलते, और वाकई इसमें शक्ति है, मानो तो शक्ति है. मतलब इसी तरह से इस चरखे की बात भी मैं बताऊं, मतलब जब मैं ये देखती हूँ तो मुझे कुछ फील होता है, अंदर से कुछ होता है. मतलब जरूर कहीं कुछ है, तभी तो इतने लोग पूरे आंदोलन में जुड़े. क्यों जुड़ेंगे गांधी जी, उनकी बातें तो थी ही, लेकिन इसमें भी दम था. पावर, द पावर ऑफ क्रिएटिंग. तकली में जिस तरह से सूत काटते हैं, बच्चों को दे देते थे और बच्चे काटते थे पूरा पूरा दिन सूत काट, तो कुछ तो है ना जादू. तो वही जादू मैं अपने साथ यहाँ ले आए. और आपकी सहेली भी है यहाँ पे, ममिता जी. Hello. Thank you for joining us. Yes. Yeah, you're on mute, unmute. Please unmute. Yeah. Yeah. Okay. Can you hear me now? Yes, we can. ओके. हाँ, उषा जी को तो मैं बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ. इनफैक्ट आई लव हर सो मच. थैंक यू. या नहीं, द वन थिंग दैट आई कैन से टुडे इज दैट आई फाउंड अ लॉट ऑफ स्ट्रेंथ, यू नो, टू मूव फॉरवर्ड. अगर वो कर सकती थी अपने टाइम में, मींस दिस इज अनइमेजिनेबल. और एम्पावरमेंट स्टोरीज में व्हाई शी इज नॉट मेंशनड येट, मतलब अभी तक उनके बारे में कुछ नहीं कहा जाता है. वी आर नॉट रीडिंग हर इन आवर हिस्ट्री बुक्स, आई डोंट नो. ओके, सो वी नीड टू, यू नो, टॉक अबाउट इट टू द एजुकेशन डिपार्टमेंट आल्सो, दैट वी आर मिसिंग अ लॉट ऑफ स्टोरीज. हां, ये बताऊंगी मैं. वहां की जो बुक है असम बोर्ड में, उनके वहां पर क्लास 8 में उनका चैप्टर है, तो मैं ये सारा देख दूं के मेरे का ये ठीक है वहां पर. मतलब और वहां पर उन्होंने दूरदर्शन में भी उन्होंने बनाया, बीबीसी ने भी उठाया, सो मे बी शी नाउ इज इनटू. So she's known there, but maybe the rest of the country, like many stories which have come up on itihas ke pannon se, wo state ke log fir bhi jante hain uns unsung heroes ko, lekin the rest of India doesn't know. So hopefully through itihas ke pannon se we will, you know, bridge that gap of stories. And yeah, Sarita, I think this is a wonderful initiative from your end. Thank you so much. And one thing, Usha ma'am ke performance ke bare mein, to I don't think I can comment anything on it, because she is too good for everybody. I think everybody loves her. Whoever listens to her will absolutely definitely ask her to, you know, repeat another episode for them. So every journey, Chandravati ki jo bhi journey hai, it's every part was mesmerizing for me. थैंक यू सो मच. इट वॉज रियली टफ. अपने बच्चे से भी बोल रही थी कैसा लग रहा है, बूढ़े बने नहीं मम्मी, बूढ़े लोग ऐसे नहीं करते. सो ऑल दिस थिंग्स यार, रिहर्सल. अब सरिता ने भी कुछ इनपुट दिए तो समय पे आ गए. मैं इट्स वेरी हम्बलिंग कि आपने बोला इनपुट दिए. यू नो, इट वाज नाइस यू टू शेयर इट विद मी. आई थिंक दैट इटसेल्फ वाज वंडरफुल, बिकॉज ऑन योर ओन यू आर, यू नो, माय डॉटर आल्सो लव्स लिसनिंग टू योर स्टोरीज. और आपका जो पूरा तरीका है बताने का, वो इतना
कामिंग है लिसनर के लिए कि वो ऑटोमेटिकली जुड़ जाते हैं आपके साथ. इवन माय डॉटर टू, शी इज आल्सो ग्लूड टू. जब जब मेरे शोज होते हैं वो ये जरूर आती है, इनकी बेटी भी आती है हमेशा. तो कई लोग ऐसे हैं जो आते हैं और जरूर आते हैं इस तरह से. सो आई थिंक थैंक यू ऑल फॉर ज्वाइनिंग अस. एंड आपके और भी फ्रेंड्स एंड हैं यहाँ पर जो आते हैं. चंदाश्री वुड लाइक टू से समथिंग. चंदाश्री हेलो. या कैन यू हियर मी? यस वी कैन. हां वीडियो ऑन करूं? हां चंदाश्री यस यस. You're from Assam, I believe. She said you are from Assam. She's my friend. ये कपड़े इसी के हैं जो इसने दिए. इसने पूछा क्या पहन रही हो? मैंने इसको बताया नहीं था. So please tell me, आप being from Assam, how was it to hear the story of one of your? It was really captivating. You know, Usha is like, you know, I don't know how she transformed herself from being a science graduate to going to these fields. I'm really, really proud of her. बहुत अच्छा लगता है मेरे को. आई एम नॉट वेरी गुड इन हिंदी स्पीकिंग. बहुत अच्छा बोल रही हो चंदाश्री. इट इज वंडरफुल दैट शी गॉट द स्टोरी ऑफ यू नो दिस अनसंग हीरो फ्रॉम योर स्टेट बिकॉज़ वी आर ऑल नॉट यू नो अवेयर ऑफ दिस. एंड सो इज देयर समथिंग एल्स दैट यू वुड लाइक टू शेयर अबाउट हर एज वेल, द यू नो द कैरेक्टर दैट वी स्पोक अबाउट टुडे? ओह या, वी नो हर एज अ ग्रेट फेमिनिस्ट यू नो. एंड are one of our polytechnic colleges are named after her. And one of the like polytechnic colleges are named after her. Then we have the Tejpur University. We have a center of study in her name. You know that. And you should. Yeah, so that is nice, Usha picking up that topic, and we have it in our textbooks also in our schools. And maybe Sarita ji, with your initiative, we may put her into the you know, the greater part of India also sometime later on. And you say that why she is being like the unsung hero of the country. It's not like that. We notice people are the unsung heroes always, so maybe that will be a See, Chandashree, I tell you, because last time I had picked up one story of folk tale of Assam, and it had 4,000 views and people liked it so much, you know. So storytellers like me are required. Yes, storytellers pick up stories and then they spread the things, and this is going to really be in so many places now. Yes. So people will come to know. I hope that all of the viewers would like share, because it's a story that needs to be told, it needs to be heard and watched. And please do continue support. And Tanuja, you have joined us. Is there something you would like to say as well? Sure. Usha ji, सबसे पहले तो बोलूंगी हृदय गदगद हो गया इतने. धन्यवाद. हिंदी में सुना कुछ. मैं भी प्रयास करूंगी कि पूरा सब कुछ हिंदी में ही बोलूं. बहुत ही खूबसूरत था. सबसे पहले मैंने आपका मेखला चादर देखा और जिस तरीके से आप जी रही थी, आप बोले कि उनका जो संघर्ष था हम कभी समझ नहीं सकते. और एक जो शब्द या लाइन सबने बोला कि शी वॉज वे अहेड ऑफ हर टाइम. चाहे वो जिनसे प्रेम करती थी या उनका जो संघर्ष था उस समय जो वो कर रही थी, वो सब कुछ कहीं ना कहीं वो आज हमें मदद कर रहा है या वो हमें प्रेरणा देता है कि हम भी आगे बढ़े. क्योंकि आज तक वो लैंगिक समानता, अभी भी हम वो जेंडर इक्वालिटी के लिए बिल्कुल भी फाइट कर रहे हैं. एंड सरिता फिर से उन्होंने बहुत अच्छी बात बोली, ये उठान लेगा. हर बार हमें कुछ नया सीखने को मिलता है. चंद्र प्रभा जी के बारे में मैंने तब पढ़ा था जब लेट श्री प्रणब मुखर्जी अपने जो राष्ट्रपति थे वो तेजपुर यूनिवर्सिटी गए थे. तब उनके बारे में एक कार्यक्रम वहां प्रस्तुत किया गया था. तो मुझे बस थोड़ा सा याद है कि मैंने समाचार में देखा था और उनके बारे में पढ़ा था. बट आज मतलब मुझे काफी चीजें जानने को मिली. थैंक यू उषा जी, बहुत थैंक यू सो मच. आपका बहुत बहुत धन्यवाद. आपने हिंदी में सुना और आपको अच्छा लगा. अच्छा लगा, इसलिए आज मैंने भी कोशिश किया कि पूरी बहुत अच्छा किया. आप भी असम से हैं कि ये बहुत आगे जाए.
तो बहुत ही खूबसूरत था। तो मैंने सुनते समय काफी ऐसी कुछ चीजें याद आई कि उस समय ऐसा करना उनके एरा में बहुत ही अच्छा था वो। और ये जो जगहों के नाम है, नवगांव, तेजपुर है ना, गुवाहाटी, और इवन ये एक जगह ऐसा भी था कि कहीं कॉटन कॉलेज के सामने इन्होंने विदेशी अपने वस्त्र लाए थे, और इन्होंने ये ठान लिया था कि मैं खादी पहनूंगी। अब मैं भी कॉटन कॉलेज में पढ़ी हूँ, तो पता है जो आप कह रहे हो ना कि ये स्टोरी क्यों चुनी, वो इसलिए मेरे अपने जगह थी, मुझे कोई एफर्टलेस सब हो रहा था, मैं सब कुछ देख पा रही थी, ऐसा लग रहा था। और हर स्टेप में हर जगह आपको कुछ ना कुछ उनके बारे में, जैसे जैसे वो बढ़ रही थी उनकी सोच भी आगे बढ़ रही थी, और वो समय से काफी आगे थी जैसे आपने बताया। और आज हमें यही चीज हेल्प करता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आज तक भी हम वो जेंडर इनइक्वालिटी फेस करते हैं, वो ऐसी काफी चीजें हैं जो हम घर पे आज भी देखते हैं, अपने समाज में देखते हैं। तो हमें प्रेरणा लेना चाहिए कि ऐसे कोई थी जो उस समय चीजों को। और एक बात और कि उनका जो लास्ट दिन था वो वही था जो आज मैं सुना रही थी, उस दिन उनके जन्मदिन के दिन ही उनकी मृत्यु हुई। ओके, ये लास्ट डे था जिस दिन वो ये मैं जो डिपिक्ट कर रही थी। तो एंड that line, she was way ahead of her time, just holding for all her jitne bhi milestones unhone cover kiye us sab mein hi wo aage cycle chalana wo keh rahe the haar nahi mani, jaise aapne bola har jagah unhe haar mili, samaj mein unhe mana nahi gaya, but kahin bhi wo haar nahi mani। अच्छी बात वही है जो हमें आज के एज में सीखनी चाहिए, कन्विक्शन, बिलीफ इन व्हाट आई थिंक चॉइसेस आल्सो। डॉक्टर चंद्रश्री ने जो बोला, सही बात है, बिल्कुल। काफी अनसंग हीरोज ऐसे हैं जो नॉर्थ ईस्ट के हैं, जो मुझे बहुत अट्रैक्ट करते हैं, स्पेशली औरतें वहां की। आज देखिए वो कितनी पूरी तरीके से वो बदला हुआ जगह है वो नॉर्थ। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि मैं तो वहां रही हूँ और मैंने जो देखा और यहाँ जो ये बता रही, इसका मतलब ही बहुत अंतर आया है। So I hope we have more storytellers who share stories from Northeast. So this is my invitation for all of you all to join me. And with that, I think we will take our leave from the Facebook audience who have been with us from 7 p.m. Thank you so much for joining in, and I hope you like the story and you will share, like, and listen to other episodes as well of Itihas Ke Panno Se. Every story is unique. Every story is inspiring. And they're from all parts of India. And keep watching. We are coming up with a season 3, December and January, with many, many storytellers and artists. So please do join in every Friday, 7 p.m. on Itihas Ke Panno Se, HSCA Facebook page.